क्या आपके भी घर के बड़े जोर जोर से स्नोरिंग करते हैं या फिर नींद में सांस रुक सी जाती है? इट्स कॉल्ड स्लीप एपनिया, जिसमें ब्रेन और बॉडी के बीच कुछ सेकंड्स के लिए ऑक्सीजन का गैप आ जाता है। शुरुआत होती है आपके गले से। जब आप सो रहे होते हो आपके गले की मसल रिलैक्स हो जाती है। जब मसल्स ज्यादा रिलैक्स हो जाएं, आपके एयरवेज ब्लॉक हो जाते हैं एंड ब्रीदिंग इज मोमेंटरीली कट ऑफ। स्लीप एपनिया, वेट गेन, एल्कोहल पीना, स्मोकिंग, अगर सॉफ्ट टिश्यूज जैसे टॉन्सिल्स का साइज बड़ा हो जाए, अगर टाइम से ट्रीट ना किया जाए तो यह आपको हाई बीपी, हार्ट अटैक, डायबिटीज, मेमोरी इश्यूज देने लगता है। लाउड स्नोरिंग, डे टाइम डिजीनेस, हेडेक्स और गैस्पिंग कैन बी सम कॉमन साइंस। इन्हें लाइटली मत लीजिए। स्लीप टेस्ट करवाइए और टाइम पे ट्रीटमेंट लीजिए। फॉलो फाइटिका फॉर मोर हेल्पफुल एडवाइसेस।